नमस्कार दोस्तों, रामा सर्विस सेंटर के बाइक सॉल्यूशन चैनल पर आपका स्वागत है। आज हमने खोली है होंडा की यूनिकॉर्न 160 गाड़ी। तो आज हम इसकी क्लच टाइमिंग आपको दिखाएंगे। या जैसा कि आप देख रहे हैं, क्लच हमने पहले से खोल रखा है ऑलरेडी, क्योंकि ये तो नॉर्मल सी बात है क्लच खोलना। तो हम आपको इसकी अब टाइमिंग दिखाएंगे, जो मेन है पॉइंट। तो टू द पॉइंट की बात की है, ये इसमें आप एक डॉट देख रहे हैं, ये देखो ये नज़दीक से आप, इसमें डॉट दिखाई दे रहा है आपको। यहाँ पे सेम एक डॉट यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको इस गाड़ी में। इस गियर में जो आप देख रहे हो, यहाँ पे एक डॉट है और एक डॉट यहाँ पे है। इन दोनों डॉट को हमने आपस में मैच करना है, और मैच करते समय हमने ध्यान रखना है कि हमारा जो मैग्नेट है वो टॉप पे होना चाहिए, पिस्टन टॉप पे होना चाहिए। बस इतनी सी सेटिंग है इस क्लच की। बाकी तो नॉर्मल, जैसा कि आप हम लोग जैसा स्प्लेंडर वगैरह के, प्लाटिना वगैरह क्लच में देखते हैं, नॉर्मल सारी चीज़ें हैं। ये ऑयल पंप की गिराई लगी है, ये क्लच आउटर है, सेम थिंग है। बाकी सब कुछ ठीक है, बस ये दो चीज़ें आपने ध्यान रखनी है।